मैं जा रहा हूँ। ये है घी, और घी के चक्कर में घी है देसी घर का घी, तो डाल दिए हम कढ़ाई में। ये पिघलेगा धीरे धीरे। गैस का फ्लेम तेज कर दिए, देखिए तेज हो गया, पिघल गया। इसको हम थोड़ा हिलाएंगे। हिलाने से क्या होगा कि ये जल्दी पिघल जाएगा। साइड में बन रहा है चाय। ये तो दब रहा है इसमें मलाई वाली चाय। घी पिघल गया। अब इसमें डालेंगे पिसा हुआ अदरक और हल्दी, कच्चा हल्दी। ये देखिए हल्दी का पेस्ट है, अदरक का। ये देरी का पिसा हुआ है ना, 10 मिनट हो गया इसीलिए थोड़ा काला पड़ गया है। देखिए इसको हम चलाते रहेंगे थोड़ी देर। ये देखिए पक रहा है। ये अच्छे से भुन जाएगा। इसमें डालेंगे मीठा, मीठा डालेंगे। देखिए ये रहा मीठा। मीठा है ये बढ़िया से भुन जाएगा ना मसाले। उसके बाद तेल छोड़ देगा घी, तब जाके हम डालेंगे इसे। हम मीठा को इससे थोड़ा कूट दिए स्लिप पे, और कूटने के बाद कढ़ाई में डाल दिए। और ये डालने के बाद धीरे धीरे पिघल जाएगा। इसमें घी छोड़ दिया है थोड़ा थोड़ा, देखिए है ना, चमक आ रही है, घी छोड़ दिया। अब ये धीरे धीरे पिघल जाएगा। एकदम कम आंच पे रखना है। कितना कम आंच, स्लो है। ये हमारी खांसी और जुकाम के लिए फ़ायदेमंद है। इससे बहुत फ़ायदा मिलता है खाने में। इसको खाने के बाद आधा घंटा तक पानी ना पिए, 2 से 3 दिन में खांसी ख़त्म हो जाएगा। ज़्यादा नहीं खाया जाएगा, तो 1-1 चम्मच सुबह शाम खाएं और टेस्टी लगेगा। इसकी स्वाद बहुत अच्छी लगती है। देखिए हमारे चाय कैसे तूफान जैसे आंधी जैसे आ रही है ऊपर।